नमस्कार दोस्तों, मैं आपका विकास आज आपके सामने एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक लेके आया हूँ जो कि हर बंदे को जानना बहुत ज़रूरी है। देखिए, घर बनाना हर किसी का एक ड्रीम होता है और आज की डेट में लैक ऑफ टाइम सबसे बड़ी प्रॉब्लम है और इसीलिए हम अपने घर जो बनवाते हैं वो बिल्डर को सौंप देते हैं। अब मैं आपको यही बताना चाहता हूँ कि आपको क्या क्या जानना ज़रूरी है अगर आप बिल्डर से घर बनवा रहे हैं। सबसे पहली मेरी सजेशन आपको यही है कि अगर आप एक बिल्डर से घर बनवा रहे हैं तो आप उसको एक अप्रूव्ड आर्किटेक्ट से ड्राइंग्स लेके दीजिए और उसी के अकॉर्डिंग अपना घर बनवाइए। इसका फ़ायदा आपको ये रहेगा, आपको पता रहेगा कि हमारी बिल्डिंग की फाउंडेशन कैसी है, उसका लेंटर बीम कैसे हैं, उसमें सरिया कितना डला हुआ है, उसकी क्वांटिटी कितनी डली है और क्वालिटी क्या है। तो सबसे पहले मैं आपको बात करूंगा, जो आर्किटेक्ट्स आपको ड्राइंग्स देंगे उसमें आपको फाउंडेशन डिटेल्स भी देंगे, उसमें आपको सैनिटरी वर्क भी देंगे, उसमें आपको इलेक्ट्रिकल की फिटिंग की ड्राइंग्स भी देंगे और इसके अलावा आपको प्रॉपर एक एलिवेशन की ड्राइंग्स भी प्रोवाइड करेंगे, जिससे कि एक बिल्डर को घर बनाना और थोड़ा सा डिटेल वाइज बनाना आसान हो जाएगा। अब मैं आपसे बात करूंगा, आपने एक आर्किटेक्ट से अप्रूव नक्शे बनवा लीजिए, उसके बाद आपने अपने बिल्डर से एक एग्रीमेंट कीजिए जिसमें मेंशन हो, प्रॉपर स्पेसिफिकेशंस हो, जैसे कि आप कौन सी ईंट लगानी है, कौन सा सरिया लगाना है, कौन सा सीमेंट लगेगा, कौन सी रेत लगेगी या और कौन कौन से मटेरियल्स हैं जो आपकी बिल्डिंग के लिए सूटेबल है। मैं अपने आने वाले वीडियोस में आपको एक बिल्डिंग में कौन कौन से मटेरियल्स लगते हैं और उनकी क्या क्वालिटी होनी चाहिए और उनके नक्शे कैसे बनते हैं, मैं आपको प्रॉपर नक्शे की डिटेल्स भी दूंगा। आप मेरे चैनल को एक प्रॉपर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ताकि मैं अपने आने वाली वीडियोस आपको प्रॉपर नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इसके बाद मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में जाऊंगा, जैसे कि अगर आप बिल्डर को डायरेक्ट घर बनाने के लिए दे देते हैं तो आपको नहीं पता लगेगा भी वो बिल्डर आपको कितनी फाउंडेशन कर रहा है, रोड़ी डाल रहा है, गटका डाल रहा है और क्या क्या मटेरियल यूज़ कर रहा है। सारे बिल्डर्स को मैं ये नहीं कहता भी हर बंदा ऐसे करता है। अच्छे बिल्डर जो होते हैं वो अच्छे लेवल पे काम करते हैं और वो आर्किटेक्ट से मिलके काम करते हैं, ताकि एक ड्रीम हाउस जो बन रहा है वो ऑनर के लिए ड्रीम हाउस ही हो। इसलिए मैं आपको एक सजेस्ट करूंगा भी आप जब भी घर बनवाएं तो प्रॉपर अप्रूव्ड ड्राइंग्स लेके एक बिल्डर को हायर करना, ताकि आप घर बना सकें। इसके अलावा मैं कहूँगा, मेरी आने वाली वीडियोस में आपको दिखाऊंगा जो उसमें आपको मैं नक्शे सारे क्लियर करूँगा। जैसे एक आर्किटेक्ट, एक्चुअली मेरे को 16 साल इस काम में, तो हम आपको वही ड्राइंग सारी मैं आने वाले वीडियो में आपसे डिस्कस करता रहूँगा भी हमने 16 साल के एक्सपीरियंस में कौन कौन से घर बनाए, छोटे भी बनाए, बड़े भी बनाए, हर तरह का बनाया है। तो आपको ये भी फ़ायदा रहेगा। प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। थैंक यू सो मच।